एकदम मोबाइल रिपेयरिंग का काम सीखते सीखते ढीलने का डिसीजन हमें कामयाब करेगा या फिर हमें डुबा देगा। आज हम यहाँ से वीडियो बनाने का सारा सामान अपने घर ले जा रहे हैं और सारा सामान बाद में ले जाएंगे। बैग में बड़ी लाइट और साइड में मोबाइल स्टैंड रखकर पूरे बैग को पैक कर देते हैं। कंधे पे लाद कर तैयार होकर चल देते हैं। बस में पहुँचते ही एक बड़ी रकम खर्च करके हम खरीद लेते हैं हींग बटी की गोली 10 रुपए की। बस का सफर करते हुए हम आधे रास्ता पहुँच जाते हैं। थोड़ा आगे बढ़ने के बाद दूसरी सवारी मिल जाती है। टिर्री का सफर करते हुए हम खेत में ही उतर जाते हैं। खेत से होते हुए हम फाइनल पहुंच जाते हैं अपने घर। बैग से सारा सामान निकालकर टेबल पर सजा देते हैं। मेन 12 पॉइंट कम्युनिकेशन स्किल के डेवलप करने लगते हैं। 12 मेन पॉइंट ये रहे। 2-3 दिन सोचने के बाद हम फाइनल डिसीजन लेंगे आगे हम क्या करने वाले हैं।